हेलो साथियों, क्या आपको बार बार सर्दी, खांसी और जुकाम परेशान करता है? तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखें। 5 से 6 तुलसी के पत्ते लें और इसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा लें। 4-5 काली मिर्च और आधा चम्मच हल्दी डालकर 5-7 मिनट अच्छे से उबालें। अब इसे छानकर थोड़ा शहद मिलाएं और सुबह शाम पिएं। ये काढ़ा गले की खराश को कम करता है, बलगम बाहर निकालता है, नाक बंद को खोलता है और शरीर की हमारी रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाता है। साथ में भाप जरूर लें और ठंडी चीजों से बचें। आपका सर्दी, खांसी और जुकाम से बहुत ही जबरदस्त है ये, तुरंत आपको राहत मिलेगी और आप अच्छी तरह ठीक हो जाएंगे।